हेलो फ्रेंड्स, माधुरी मेकिंग में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं सांबर की रेसिपी लेकर आई हूँ, तो चले सांबर की रेसिपी जानें। भुना अरहर की दाल 1 बाउल ली हूँ, 1 टमाटर बारीक काट ली हूँ, 100 ग्राम इमली का पानी बना ली हूँ, 1 बैगन काट ली हूँ, लौकी 1 बाउल के करीब काट ली हूँ, 1 प्याज बारीक काटी हूँ, 2 हरी मिर्च बारीक काट ली हूँ, 2 चम्मच सांबर मसाला ली हूँ, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून ली हूँ, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 चम्मच ली हूँ, नमक 1 चम्मच ली हूँ, स्वादानुसार डालना है। सबसे पहले मैं दाल पका लेती हूँ। मैं 1 लीटर पानी डाली हूँ। आप कम ज़्यादा कर सकते हो, गाढ़ा पतला जैसा खाते हो आप उस हिसाब से आप डाल सकते हो पानी। नमक और हल्दी सिर्फ डाल देती हूँ और इसे मध्यम आंच पे 2 सीटी लगा देती हूँ। दो टेबल स्पून सरसों का तेल ली हूँ। मैं इसमें लौकी और बैगन ली हूँ। आप चाहे तो दूसरी सब्जी भी डाल सकते हो इसमें, जैसे कि मूली, गाजर, कदीमा वगैरह। ये फ्राई हो चुका है। अब इसे मैं रख देती हूँ और दाल देख लेती हूँ। ये भी पककर तैयार है। ये अच्छे से पक गया है। अब मैं इसमें सब्जी सारा डाल देती हूँ। टमाटर भी डाल देती हूँ। अब ये सांभर मसाला भी डाल देती हूँ। इमली का पानी भी डाल देती हूँ और इसे मध्यम आंच पे 1 सीटी और लगा लेती हूँ। अब ये सांभर बनकर तैयार है। इसमें सरसों और कड़ी पत्ता का मैं तड़का लगाऊंगी। कड़ी पत्ता नहीं है तो सरसों का ही लगा लेती हूँ। 1 चम्मच तेल ली थी और
आधा चम्मच सरसों ली हूँ। अब स्वादिष्ट सांभर बनकर तैयार है सर्व करने के लिए।